काशी बहुत है, डॉक्टर को बुला दे। देखो बुखार है क्या? अभी तेरा इलाज कराता हूँ, अभी डॉक्टर को फोन लगाता हूँ। हेलो डॉक्टर साहब, मेरे भाई के खांसी आ रही, बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, जल्दी से आ जाओ। अब यहाँ आ रहे हैं, कहाँ पर? फटाफट। डॉक्टर साहब आ गए। डॉक्टर साहब नमस्कार, जल्दी से आइए, बहुत ज्यादा तबीयत खराब है। चलिए डॉक्टर साहब जल्दी। इसको तो सुई लगाना पड़ेगा। पकड़िए से। क्या हो गया? डॉक्टर साहब बोल। डॉक्टर साहब जल्दी पकड़ो। वो किधर गया? किधर गया साला? डॉक्टर साहब वो रहा। डॉक्टर साहब जल्दी चलो। पकड़ लिया। डॉक्टर साहब जल्दी आओ, जल्दी। भाई अब तो आराम है ना? आराम? मैंने तो जहर का लगा दिया।